नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज आपको मैं सुबह सुबह का समय है ये, और आज आपको मैं एक पक्षी दिखाने जा रही हूँ। देखिए, ये छोटी सी चिड़िया है। इसे हम लोग गोरैया बोलते हैं, आप लोग पता नहीं क्या बोलते हैं। तो ये अब लुप्त होता जा रहा है, मतलब ये बहुत कम दिखाई देता है। शहरों में तो ये बिल्कुल ही दिखाई देना बंद हो गया है। गांव में भी कभी कभी दिखाई देता है। गांव में भी इसकी संख्या बहुत कम होती जा रही है, और इसके संख्या बढ़ाने के लिए कुछ सोचना चाहिए। और बहुत ही प्यारी है ये। तो आज मेरे आंगन में ये आई थी, तो मैं आप लोगों को सोची कि आप लोगों को ये मैं दिखा दूं। और देखिए कितनी प्यारी लग रही है। तो चलिए एंजॉय कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में।